भारतीय रेलवे की एकमात्र ऐसी ट्रेन जिसे रास्ता देने के लिए राजधानी शताब्दी और वंदे भारत जैसी प्रीमियम ट्रेनों को रोक दिया जाता है। आखिर वह कौन सी ट्रेन है, आइए जानते हैं। सबसे पहले रेल फैन वाले इस वीडियो को एक लाइक कर देना। दरअसल ये रेलवे की एक ऐसी स्पेशल ट्रेन है जो हादसों में जिंदगी बचाने के लिए दौड़ती है और इस ट्रेन का नाम है एक्सीडेंट रिलीफ मेडिकल ट्रेन। आपको बता दें कि जैसे ही कहीं ट्रेन एक्सीडेंट होता है तो ये ट्रेन तुरंत मौके पर पहुंच जाती है और इस ट्रेन में डॉक्टर, नर्स, ऑपरेशन थिएटर और जरूरी दवाइयों तक की सुविधा होती है।